किसान और तोता सारा गन्ने का जूस पी जाते हैं। फिर किसान तोते को मारता है। तोता डर के मारे एक नारियल का पेड़ लगाता है और बहुत सारा पानी डालता है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है। तोता पेड़ से नारियल तोड़कर ट्रैक्टर में भरकर ले आता है। किसान सारे नारियल खा जाता है, लेकिन उसका पेट नहीं भरता। तोता किसान को उठाकर एक आम के बगीचे में पटक देता है। किसान मजे से आम खाता है और तोता रोने लगता है। अगर आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो तोता ऐसे ही रोता रहेगा।